हेलो फ्रेंड्स, रोई मोटो गैरेज चैनल पे आपका फिर से स्वागत है। तो आज मेरे पास एक सुजुकी जिक्सर बाइक है, उसमें इंजन में एक साउंड हो रहा है। तो देखिए आपको साउंड सुनाता हो किस तरह का साउंड। तो मैंने चाबी ऑन कर दिया और इसको क्लच पकड़ना होगा। देखिए दे तो इस तरह का साउंड इसमें आ रहा है। ओके, तो फ्रेंड्स इस तरह का जब साउंड आपको आए तो आपको समझना होगा कि ये टाइमिंग चेन से हो रहा है। ओके, इंजन में टाइमिंग चेन जो होता है, टाइमिंग चेन लूज हो गया है इस तरह का, मगर ये लूज नहीं हुआ। इस यहाँ पे जो टेंशनर है वो टेंशनर ख़राब हुआ है शायद। तो हम इसको खोलेंगे। यहाँ पे दो, देखिए ये इसका टेंशनर है। तो यहाँ पे 8 mm का बोल्ट है कि हम खोल लेंगे और खोल के आपको दिखाता हूँ। तो देखिए टाइमिंग चेन में ये जो होता है, चेन को टाइट करने के लिए, तो यहाँ पे ये एडजस्ट करने के लिए आपको इस तरह का जो रबर है ये खुल के देखिए, आप देख सकते हैं इसका जो स्प्रिंग है टूटा हुआ है। ऐसे इस तरह से चोट मारने से ये सीधा ऊपर चला आता है, इस तरह से चला आता है, मगर नहीं आ रहा है। इसमें जो देखिए इसको क्लॉकवाइज घुमा रहा हूँ तो ये इस तरह से नहीं रहना चाहिए, ये सीधा बाहर आना चाहिए। इस तरह से फटक से इस तरह से बाहर आना चाहिए। ऐसा हम क्लॉकवाइज घुराएंगे तो एंटी क्लॉकवाइज सीधा इस तरह से बाहर आ जाएगा। तो देखिए बाहर तो आ जा रहे हैं मगर घुमाने से आ रहा है। इसका अंदर जो स्प्रिंग होता है ये टूट गया है, तो ये आप रिपेयर भी कर सकते हैं। तो नया मिलेगा तो पहले देखूंगा, नहीं तो रिपेयर करूंगा। तो हम इसको रिपेयर करेंगे। ओके, अब चाहे तो नया लगा सकते हैं। तो देखिए स्क्रू ड्राइवर से इस तरह से देखिए ये उठ गया, तो लॉक फॉक नहीं है। स्क्रू ड्राइवर से थोड़ा सा ये खुल गया है और इसके अंदर आपको दिखाता हूँ। तो देखिए कुछ इस तरह का स्प्रिंग रहता है, ये स्प्रिंग टूट गया है। ये देखिए एकदम पतला सा स्प्रिंग यहाँ से थी, ये टूट गया है। देखिए एक घिस कर छोटा होके ये टूट गया है। तो हम क्या करेंगे, सीधा इसको एक इस तरह के एक लंबा, इस तरह से एक बड़ा इसको ही कर देंगे। इसको सीधा कर लेते हैं। इस तरह से जो इसमें चला जाएगा, ठीक है। और इसको इससे ये जो घाट है, ये घाट में ये वाला पॉइंट ढुक जाएगा इस तरह से।
वाला जो पोजीशन इसमें हम ऐड कर देंगे स्प्रिंग को कुछ इस तरह से, और इसको एंटी क्लॉकवाइज घुमाएंगे पहले। ओके, इसके बाद 6 से 7 राउंड इसको घुमा के स्क्रू ड्राइवर की मदद से यहाँ से इसको पकड़ेंगे और इसको पकड़ के ये वाला जो है सकते हैं हमने इस तरह से इसको चाँप दिया और यहाँ से फिर से जो ये इस तरह से टाइट करूँगा। इस तरह से और इस तरह से कर सकते इस तरह से। देखिए टाइट करेंगे तो ये अंदर चला जाएगा और छोड़ देंगे तो इस तरह से बाहर आ जाएगा। तो ये नहीं हो रहा था, इसलिए आपका टाइमिंग जो चेन है इसको कर नहीं पा रहा था, इसलिए इसका साउंड हो रहा था। तो इस छोटा सा काम करके आप भी 300 से 400 रुपये आप सेव कर सकते हैं। तो चलिए इसको लगा कर देख सकते हैं, लगा कर देखूँगा काम हो रहा है कि नहीं हो रहा है। कुछ नहीं किए फ्रेंड्स, जो स्प्रिंग था वो स्प्रिंग को छोटा सा लगाने का तरीका देख लीजिए। इस तरह से टाइट करके यहाँ से छोटा कर लेना है और इसके बाद इसमें इंजन ग्लू इसको दे दूंगा। नहीं तो इसमें ऑयल लीक करेगा। ओके, अगर ये आप नहीं देंगे तो इसमें ऑयल लीक करेगा। क्लॉकवाइज हमने घुमा था, इसको इस तरह से एंटी क्लॉकवाइज घुमा देंगे तो ये ऑटोमेटिकली चेन को एडजस्ट कर देगा। तो अब स्टार्ट बाइक को स्टार्ट करेंगे। बाइक स्टार्ट करो। देख सकते हैं इसका साउंड। ओके फ्रेंड्स, बंद कर दो, बंद। तो फ्रेंड्स इसी तरह से अगर आपका बाइक किसी भी बाइक हो, तो मैं इस बाइक का दिखाया, सब बाइक के ही सेम होता है। स्प्रिंग किसी किसी बाइक का अलग स्प्रिंग होता है, मगर वो सेम ही होता है। जो प्रोसेस एक यही प्रोसेस होता है। तो इस तरह से आप ये ठीक करके 300 से 400 रुपये सेव कर सकते हैं। तो आशा करते हैं वीडियो आपको अच्छा लगा फ्रेंड्स। अच्छा लगा तो वीडियो को एक लाइक कर दीजिए और हो सके तो चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए।